हेलो एवरीवन, मेरे आपका Oppo F33 Pro जिसके अंदर आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल फ्रंट अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा जो आपका ऑटो स्विच करता है 1x से 0.6 तक। आइए दिखाता हूँ किस तरीके से वर्क करता है। तो भाई यहाँ पर सिर्फ पावर गेस्चर के थ्रू इसको फोटो क्लिक अगर आप भी चाहते हैं अपने ग्रुप सेल्फी में एक ही फोटो फ्रेम में आपके सारे ग्रुप के बंदे आ जाएं तो आज ही परचेस करें अपने Oppo F33 Pro अपने नियर बाय स्टोर।